शेष जाए देखूँ एवं लाइक शेयर और सब्सक्राइब करूँ चैनल। आज अधार आम आस पहुँचती चक्रतीर्थ आपण मैंने देखिए चक्रतीर्थ यू 11 किलोमीटर दूर आनंदपुर भली गोटे छोट जगार छोट सहर में आमर प्राकृतिक जिन बहुत सब भरपूर अच्छी भर चक्रतीर्थर जो रही सौंदर्य बहुत अनन्या रही। आज आम देखा चलते आम देखा चक्रतीर्थ जो सौंदर्य समस्त को मनमोहित कै बहुत लोग अच्छी भोजीभात करने को आसती चलते आम जा चक्रतीर्थ। हेलो भाई मैंने आज आम आसी पहुँच जाइए चक्रतीर्थ पाखापाखि अंचल चक्रतीर्थ पर्यटन केन्द्र आरंभ यहाँ तार साइनिंग बोर्ड रही है पाखापाखि 3 किलोमीटर पहाड़िया रास्ता दे गति कलापर आम चक्रतीर्थ पहुँचा जोटि 3-4टी जलप्रपात अच्छी आ सर्व उपरे जोटा अच्छी पहाड़ सर्व उपरे जोटा अच्छी से आकाश गंगा कहुच्छे आम चेष्टा करवाई चेष्टा करी आपण मैंने निश्चित भाव में देखिए वीडियो लाइक शेयर करेंगे सपोर्ट भी करेंगे। ओडिशार गणपर्व रज को नहीं आम पोरपल्ली केमी रज पालुं छोट छुआ मैंने सामाजिक दूरत्व मेंटेन करके रज पालुं तार एक निछक चित्र आप देखिए। चल चल हेलो फ्रेंड्स बर्तमान आम पहुँच जाइए चक्रतीर्थ यू चक्रतीर्थ आरंभ हो चक्रतीर्थ भी एक प्रसिद्ध शिवपीठ अच्छी जो कौ कालू कौ आमलारू से शिव मंदिर अच्छी से एठिकार बाबा आमको से विषय तार महात्म्य और तार जो रही भीतर कथा से विषय आमको जनइबे बर्तमान यू चलिकी जावाक पड़ो यू आग को गाड़ी जापर ना यू चली चली आमको चक्रतीर्थर 3-4टी कुंड अच्छी केशरी कुंड अच्छी अन्य कुंड अच्छी और सर्व उपरे जोटा अच्छी से आकाश गंगा कहुच्छी आम बर्तमान तापति पहाड़ को अग्रसर हवा देखा कौन कौन आमर व्यू रही। बर्तमान आम आसी पहुँची जाइए चक्रतीर्थ निकट थी शिव मंदिर रे
भौगोलिक दृष्टिकोण जगह बहुत ठंडा लगुच जेहेतु चतुर्पार्श्व पर्वत पहाड़ आमर घंच जंगल घेरी रही। आमे वर्तमान मंदिर भितर को जावा देखा कोई ठाकुरंकर प्रतिमूर्ति अच्छी एवं एठी थिबा बाबा को पचारि बुझा मंदिर केबे कौन निर्माण होता केबे को बाबा माने तपस्या करथिले एवं आर ऐतिहासिक पौराणिक गाथा। चक्रतीर्थर स्वतंत्र विशेषत्व रही जोटा कि चक्र रही आम निकट उपस्थित अच्छा केयरटेकर जी बुझाबुझी कर सब से उपस्थित अच्छा ना कहे जो चक्र विशेषत्व कौन से कहे चक्रतीर्थ बोली चक्रटी आसी मुनि ऋषि मैंने तपस्या करुले ये स्थानटी हूँ चक्रतीर्थ बहुत जनसाधारण दर्शन करने बहुत ज्ञानी बुद्धिजीवी राम बाबा एठी थे से पुरी 8 वर्ष है रथर चक्रटी यहाँ महाप्रभु जगन्नाथ रथर चक्र आम जहाँ शुणा पाइलु चक्र विषय जानिया परे आमे पहाड़र से खसड़ा पत्थर दे ऊपर को चढ़ा आरंभ करूँ। पहाड़र छाती चिरी बही आसुवा झरणार कुलुकुलु शब्द सांग को पक्षी मानकर जो चुँ चुँ राब सते जमी एक भिन्न एक परिवेश सृष्टि करथिला एवं तार अनुभूति जो मैंने यहाँ पाखक जीवे से ही अनुभव करेंगे एक भिन्न एक अनुभूति आनी बाबू मुँह फटा उठेनी ला मुझे उठेनी रही मठरे आप मुख्य पूजक हिसाब से रही माने मंदिर महत्व विषय किसी व्याख्या करूँ। मंदिर मंदिर एटी जंगल मंदिर ना आगुरी जंगल जंगल भितर बेल गच शक्ति थे बेल गच मूल ईश्वर शक्ति थिला ये जो राम बाबा आसिक स्थान में पहुँचले आगुरी तो बहुत महाऋषि मुनि मैंने रही जाती कथा तो आम कहीपर जेहेतु आम राम बाबा सागर संगीत से विषय आम सागर कथबार्ता करा पड़ो अन्न साधु महापुरुष सागर आम देखन भी शुणीचु खाली दीनबंधु दास थे सुख दास थे एमान थे राम बाबा आसिक स्थान को अनुष्ठान गठन कर मंदिर जीवाई जो रास्ता थिला ऊपर जो केतेटी अच्छी आमर जो कुंड कहूँ केते कौन कुंड अच्छी कौन गरुड़ कुंड मेन है आगे गरुड़ कुंड को पावच होता ये बाटे यज्ञ मंडप देपर बहुत ये रज आ मकर ये दुईटा पर्व लोकांर समागम ये बहुत बहुत कहीहबनी
से कुंड को जो अनेशत बात्यार विकलांग कर पुति तेणु कुंडर प्रभावटा कमी जापर पावछ भी एदिके आना पहाड़ उठिक लोक जाऊँ देखापी तापर अच्छी आकाश गंगा ताने बहुत 200 फुट कि 100 फुट ऊपर पानी पड़ू पहाड़ सी गोटे दृश्य ताकू आकाश गंगा बोलिकी प्रभाव कराई तापर गोटे कुंड अच्छी से हाथी भी गाधो पानी ताकू कहुँ धोबिणी कुंड सेटा सेठू से बाटे देखिए आकाश गंगा को पानी आपर आसी गरुड़ कुंड पड़ती तले बही जाऊँ ये तीर्थ है केवेठू तीर्थ है सृष्टि आरंभ ये जगह तीर्थ आज नुहे सत्य कि द्वापर की त्रेता 3 जुगर तीर्थ ये आसिक आज कली जुगर पहुँची जेबेठू भगवान सृष्टि कर तीर्थ निर्माण हो आम गोटे शुणा आसलु पांडव मैंने से समय ये आसिक रही है रामचंडी जो शक्तिटा अच्छी सेटा कहते भगवान तांको पुओ जो थिले ना कौन पद्मन से पद्मन को से चक्र एटी बध करते तेणु से शक्तिटा है पद्मन को शक्ति सेटा कहते राक्षस हाड़ ता नुह द्वापर जुगे जो यदुवंश को शेष कर खाइले पुओ पद्मन थिला से भाविले जे मो वंश में मुझे रखी कहीं रखिले मैंने उत्तरदर्प हे दृष्टबुद्धि करेंगे तेणु शेष में यदुवंश को नाश कर पुओ जो पद्मन था चक्र उपर तुम बध कर चक्र कला यहाँ अन्याय होती मुझे बध करी तेना आपण हाथ को आसमी मुझे वैकुंठपुर को चली कहले अच्छा ठीक अच्छे तू जाओ मु तो पछ पछे चलती ये भगवान कौन कला चक्र को कहवा द्वारा चक्र पद्मन को बध कले चक्र को बध कर चक्र से पलैले वैकुंठ को भगवान देह त्याग कले कौन ना जो अंगद बालीर पुओ अंगद रेजा जुगे से तो बाप को बाधा करते बोली रामचंद्र बड़ी से अंगद टे मन दुख करता मो बापा को ये बध कर मुझे केमी शत्रु भाव में बध करी से भगवान तो जापारे कहले ना रे तू ए जुगे मत बध कर कहीं मो ए जुगे मोर बहुत कार्य अच्छे मु दृष्टि को निवारण करने आसी से ध्वंस न करवा सारी तू मत मारिपार द्वापर जुगे शब रही चारा सब रही थी मुझे तो जा जंगल भितर शेष कर यदुवंश को जा रही याड़ी लता तले तो से मत सराहत करूँ स्वर्ग जी धन्यवाद। बर्तमान आम जाना आम पाखक आसीथिबा एई चक्रतीर्थ को बुलिया को आसीथिबा भक्त मान कौन केमी लगुच कौन केमी देखिले भ्यू नवा बहुत सुंदर जगह मैंने बहुत सुंदर परिवेश जगह रही देखला बेलू बहुत ही भल लगे भगवान शिवशंकर भी स्थापन होती चारिपाखे पहाड़ झरणा बहुत सुंदर सुंदर जगह अच्छी आकर्षणीय जगह अच्छी देखला बेले जगह अच्छी बहुत सुंदर लगे। धन्यवाद।